जिन लोगों को बरसात और सर्दियों में बार बार खांसी की समस्या होती है, उनके लिए फिटकरी वाला पानी पीने एलम वाटर से लाभ होता है। गुनगुने पानी में फिटकरी घोलकर पीने से ड्राई कफ और काली खांसी, whooping कॉफ जैसी समस्याओं में आराम मिलता है। वहीं यह छाती में जमा कफ को भी बाहर निकालने में मदद करता है।